दिस इज़ जस्ट बिहाइंड द सीन्स। हम है वाइट हाउस गोट फार्म पर और इनके बकरों का शौक करा है। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? निज़ाम भाई। निज़ाम भाई, बहुत बड़े बड़े बकरे हैं। या एक जो बकरा हमने कवर किया है सुल्तान नाम का, 120 किलो का है, सेल्फ फीडिंग का अंडुल है। बनाना लीफ खिलाते हैं, बैगन खिलाते हैं और पत्ता गोभी खिलाते हैं, देन तुअर का छिलका खिलाते हैं। बहुत अच्छा बनाया आपने माशाल्लाह। और अभी थैंक यू सो मच चाय के लिए। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है वो यहाँ से तकरीबन 65 किलोमीटर्स की दूरी पे है। एंड दिस इज़ द फर्स्ट टाइम आई थिंक समबडी इज़ कवरिंग डबोई का फार्म। और इन लोगों ने लेके आया मेरे को, लालू भाई ने लेके आया। अस्सलाम वालेकुम लालू भाई। लालू भाई जस्ट बिहाइंड द सीन्स एक डाल रहा हूँ छोटा सा वीडियो टू शो दैट कि भाई हम यहाँ पर आए, हम डबोई में आए हैं। कितना दूर है हमारे, हम जा रहे हैं नसवारी टू कवर योर हॉर्सेस, सिंधी हॉर्सेस। इनके बर्बरी है, इनके पास बीटल है, बकरे भी है, लेकिन प्राइमरली घोड़े कवर करने जा रहे हैं, सिंधी घोड़े। और वाइट हाउस के जो ओनर है उनके सन है ये, इनका नाम है फ़कीरा भाई। अपना मम्मू का सरनेम भी यही है, मोहम्मद फ़कीरा। ठीक है, बहुत अच्छा शौक है आपका। क्या क्या खिलाते हो हमारे बकरों को बता दीजिए। पत्ता गोभी, बैगन, गेहूं, हरी पत्ती, बस। बैगन, पत्ता गोभी, बनाना लीफ भी था ना? हाँ, बनाना लीफ भी था। कहाँ पे मिल जाता है यहाँ पे गुजरात में बनाना लीफ? यहाँ पर ये फार्म है ना, हाँ, वहाँ पर इसी ले आ गए। बढ़िया, शौक से खाते हैं एकदम, शौक से खाते। ठीक है। और बकरे बेचते नहीं हम? नहीं, बकरे बेचते नहीं। अपना कितना 120 kg का है इजीली, मुंह से खा के, मुंह से। और उसके बच्चे भी हुए हैं काफ़ी, वो भी हम बताएंगे। आप FSC एंटरटेनमेट पर देखिए, ये जेडी पे डाल रहा हूँ जस्ट बिहाइंड द सीन्स। हाउस द चाय? हाँ फाद भाई, चाय लो। परफेक्ट, थैंक यू, ला चाय इनको दे। बहुत बहुत शुक्रिया। भी शौक करता है, भागता है को।